क्या वाकई नेचर की हर एक चीज़ इतनी ज़्यादा खूबसूरत होती है। तो हेलो गाइस, मैं हूँ राजस्थान से। और गांव के सुबह शहर की सुबह से बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है। हर जगह हरियाली, बहुत ही सुंदर माहौल। आज सुबह सुबह ही मैंने उठ कि मेरे पेड़ पे एक चिड़िया ने बहुत प्यारे प्यारे से बच्चे दिए थे। वो बहुत प्यारे प्यारे नज़र आ रहे थे। एक माँ ही होती है जो अपने बच्चों का सही से भरण पोषण कर सकती है। तो ऐसे ही ब्लॉग देखने के लिए आप मुझसे जुड़े रहिए। बाय।